मिली आज के हमारे नए मेहमान, भारत का राष्ट्रीय पक्षी मोर। सुबह सुबह ही आज इसने हमको दर्शन दिया और हमारे घर के अंदर ही आ गया। इसका साइंटिफिक नेम है पाभा क्रिस्टैटस। काफ़ी देर तक ये हमारे सीमेंट के पतरे पर और बगल के घर में बनी झोपड़ी पर ऊपर खेलता कूदता रहा, टहलता रहा और उसके बाद फिर दूसरे घर में चला गया। बड़ा ही अद्भुत नज़ारा था। इसके लंबे चौड़े पंखों को देखकर अजीब ही खुशी का अनुभव हो रहा था। वो जो मोर पंख भगवान कृष्ण अपने बालों में लगाया करते थे, वो साक्षात सामने सामने दिख रहे थे, चमकते हुए।